Hi guys, welcome or welcome back to Sketch School of Art and Creativity. In today's video, we are going to take up a very important topic, that is 2D, 3D visualization. This topic has a lot of weightage in both the NATA as well as the JBR examination. NATA mein aapka approximately 10 marks ka to aata hai minimum, and JEE mein it is for 80 marks out of 200 marks in aptitude, at least 80 marks ka to visualization aata hi aata hai. Usually students do not prepare very well for this topic and they do not know actually, pata hi nahi hota ki is topic ke liye prepare karna hai kaise. So in today's video we learn with very simple animation, very simple 3D figures ki kaise in questions ko attempt karte hain aur kaise kitna bhi difficult question hai, kitna bhi difficult ho, you can always score full marks in this particular topic. Also guys, do not forget to subscribe to this channel and press the bell icon, because a lot of more helpful videos are going to come in almost for all the topics that are there in your architecture entrance examination. So if you are an aspirant who is preparing for the examinations, aap exam dene wale ho kisi bhi saal, is saal, agle saal, usse agle saal, the videos are going to be really helpful for all of you. Okay guys, so we'll understand, first of all we need to understand the simple concepts that are there from very simple shapes and simple questions, ki basic concepts kya hote hain visualization, how do you see different front views and top views and so on using very simple 3D objects. Gradually hum in 3D simple objects se thode complex objects pe jayenge, and that is how we'll actually learn, you will actually learn how to solve each and every question, no matter kitna tough kitna easy question aata hai, you'll be able to solve every question that comes in the exam from this particular topic. So as you can see this cube in front of you on the screen. Ab is cube ki hum top view aur front view ki baat kare. So simply when you look at this cube from the top, what you see is a very simple square like this, right? So this is the top view of this cube. Similarly iska front view dekhen from any direction, suppose yahan se main front view dekhun, this will again simply be a square. Similarly main agar is wali side se dekhun, again it will be a square. So definitely all four sides se it will be a square, right? So one very important thing that all of you need to remember is front view or top view ki jab bhi hum baat karte hain, these are completely 2D drawings. To hum hamesha simple 2D shapes hi dekhenge front or top views mein, kabhi bhi kuch 3D nahi hoga. Next let's understand this simple cuboid. So is cuboid ki baat kare, so is cuboid ka top view kya hoga? When I see this cuboid from the top, you will be able to see a simple square. So ye is cuboid ka top view hai, right? अब इसी क्यूबॉइड को अगर मैं फ्रंट से देखूं, व्हेन आई टॉक द फ्रंट व्यू ऑफ दिस क्यूबॉइड, इट विल बी लाइक दिस. सो क्या होगा? अगेन इट विल बी अ रेक्टेंगल. किसी भी एंगल से देखें, चाहे इस क्यूबॉइड को किसी भी साइड से देखें, तो किसी भी साइड से उसका फ्रंट व्यू विल बी अ सिंपल रेक्टेंगल, राइट? सो टॉप व्यू क्या, क्यूबॉइड का टॉप व्यू इज अ स्क्वायर एंड द फ्रंट व्यू इज अ रेक्टेंगल. इन द केस ऑफ अ सिलेंडर द टॉप व्यू, the top view will be a very simple 2D shape, that is your circle. And what will be the front view? Is cylinder ko jab hum front se dekhenge to hame kuch bhi curvature nahi visible hoga, we'll only be able to see a simple rectangle. So the front view of a cylinder is a simple rectangle, no matter you look at it from any direction. Kisi bhi direction se hum cylinder ko dekhe front se, it will be a simple rectangle. As I told you, always hamesha 2D shapes, 2D drawings hi hamara topper front view hote hain. So no matter your 3D object is curved or slanted, we'll just see a simple rectangle. Keep this in mind as well. Hello everyone, I am Ishita Garg. I am a student at SSAC Institute. I have scored 99.99 percentile in my JBR Session 1 2023. The very to the point content, the study material, the PDFs, the e-books and the mock test papers are just effective. Our teachers here are the best. Like the attention to individual is best here, and you won't get this thing anywhere at this price, so it is really worth it. Some questions were very predictable and those teachers gave me those questions which I made mistakes in tests, and the same question by luck was there in JBR examination. मेरा सबसे weakest point GK, उन्होंने बहुत अच्छे से करवाया था, and history तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से करवाया था, like एक बार पढ़ा और पूरा याद रह गया था. तो उनकी पढ़ाने के स्टाइल बहुत अच्छे थे. Thank you SSAC for guiding me and helping me. Thank you.
एक कोन के अंदर, इन अ कोन, व्हेन यू लुक एट दिस कोन फ्रॉम द टॉप, व्हाट यू विल बी एबल टू सी, डेफिनेटली एक सर्कल विजिबल होगा, एंड ऑल्सो वन इंपॉर्टेंट थिंग विद दैट, विद दैट सर्कल यू विल ऑल्सो हैव अ स्मॉल डॉट और अ वेरी वेरी स्मॉल सर्कल इन द सेंटर विच इज डिनोटिंग द एज, जो टॉप पॉइंट होता है कोन का, वो भी हमें दिखेगा टॉप से. सो दिस विल बी द टॉप व्यू ऑफ अ कोन, एंड फ्रंट से हम कोन को देखें तो अगेन हमें एक 2D शेप मिलेगी. नाउ व्हाट विल दैट 2D शेप बी, दैट विल बी अ ट्राइंगल. सो डेफिनेटली अगेन हमारा एक कर्वेचर जो है कोन का वो हमें नहीं विजिबल होगा, वी सिंपली विल सी अ ट्राइंगल, दैट इज द फ्रंट व्यू ऑफ अ कोन. इन अ ट्राइंगुलर प्रिज्म, जब हम इस ट्राइंगुलर प्रिज्म को टॉप से देखेंगे, द टॉप व्यू विल बी सिंपली टू रेक्टेंगल. सो ये दो जो स्लैंटिंग सर्फेसिस हैं हमारे कोन के, हमारे ट्राइंगुलर प्रिज्म के अंदर, टॉप व्यू से हमें सिंपली दो रेक्टेंगल्स की तरह विजिबल होंगे. वी वॉन्ट दीज कर्व, दी स्लैंट्स और कर्व्स आर नेवर देयर इन द टॉप व्यूज एंड द फ्रंट व्यू. सिमिलरली इसका फ्रंट व्यू देखें, फ्रंट व्यू सिंपली एक हमारा ट्राइंगल हो जाएगा, दैट विल बी योर फ्रंट व्यू, एंड टू रेक्टेंगल्स विल बी योर टॉप व्यू. बट एक चीज और यहाँ पे समझते हैं, टॉप व्यू के क्वेश्चंस दो टाइप के आते हैं, इधर यू आर गिवन अ 3D फिगर एंड यू नीड टू आइडेंटिफाई इसका करेक्ट टॉप व्यू या करेक्ट फ्रंट व्यू क्या है. ऑल्सो यू कैन बी गिवन द क्वेश्चन इन दिस फॉर्मेट कि तुम्हें दे रखा है क्वेश्चन फिगर में द टॉप व्यू. सपोज ये टॉप व्यू जैसे तुम्हें दिख रहा है, दिस टू रेक्टेंगल्स आर गिवन यू एज अ टॉप व्यू, एंड यू हैव थ्री ऑप्शन सपोज, ठीक है, चार ऑप्शन है, चलो ए बी सी और डी इज ऑल ऑफ द अबव, ठीक है, ए बी सी तीन है ऑल ऑफ द अबव, और पूछा जाए फ्रॉम दिस टॉप व्यू, इस टॉप व्यू के हिसाब से विच ऑफ दीज 3D फिगर्स आर करेक्ट, मतलब किन किन आउट ऑफ दीज, हाउ मेनी 3D फिगर्स और विच 3D फिगर विल हैव दिस टॉप व्यू. सो नाउ लेट्स अंडरस्टैंड दिस वेरी सिंपल थिंग. नाउ सी, व्हेन यू लुक एट दिस, यू नो दिस ट्राइंगुलर प्रिज्म फ्रॉम द टॉप और दिस फ्रॉम द टॉप और दिस फ्रॉम द टॉप, तीनों का टॉप व्यू एकदम सेम होगा. सो द टॉप व्यू ऑफ ऑल थ्री सेम, एज यू कैन सी द टॉप व्यू ऑफ ऑल थ्री आर सिंपली टू रेक्टेंगल्स. सो अगेन यहाँ पे एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट देखो, दो फ्लैट सर्फेसिज हैं जब भी हमें रेक्टेंगल दिखेगा, दो स्लैंटिंग सर्फेसिज हैं जब भी हमें रेक्टेंगल ही दिखेगा, और दो कर्व्ड सर्फेसिज हैं जब भी हमें रेक्टेंगल ही दिखेगा. सी अब क्या है, छोटे छोटे कॉन्सेप्ट हैं कि स्लैंटिंग, कर्व्ड और फ्लैट सर्फेसिज हमें टॉप और फ्रंट से कैसे दिखते हैं. अब इन्हीं को मिक्स करके, अब कोई एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं, जो 3D फिगर्स आते हैं, उसमें कोई स्लैंटिंग सरफेस होगा, कोई कर्व्ड होगा, कोई फ्लैट होगा, कोई हॉलो होगा, इन्हीं स्मॉल स्मॉल कॉन्सेप्ट्स को मिला के वो 3D फिगर्स बनाते हैं, देर इज वेर यू मेक, एंड यहीं पे कहीं ना कहीं यू मेक मिस्टेक्स. तो अगर ये सिंपल फंडामेंटल थिंग्स क्लियर हो, देन यू विल नेवर लूज मार्क्स इन दिस पर्टिकुलर टॉपिक. नाउ व्हाट अबाउट अ स्क्वायर पिरामिड. अगर स्क्वायर पिरामिड की बात करें, स्क्वायर पिरामिड बेसिकली इज मेड अप ऑफ, अगर ऊपर से देखें तो हमें चार सर्फेसेज दिख रहे हैं, चारों स्लैंटिंग है ना, चारों स्लैंट सर्फेसेज हैं. इसको हम टॉप से देखेंगे, सिंपली हमें चार ट्राइंगल्स दिखेंगे. सो एक डेफिनेटली ये पॉइंट होगा जहाँ चार ट्राइंगल्स मीट करें, सिंपली एक स्क्वायर जो चार ट्राइंगल्स में डिवाइडेड है, दैट विल बी द टॉप व्यू ऑफ अ स्क्वायर पिरामिड. इसी स्क्वायर पिरामिड को जब हम फ्रंट से देखेंगे, फॉर एग्जाम्पल लाइक दिस, वील सी अगेन अ सिंपल ट्राइंगल, दैट्स ऑल. स्फेयर इज द ओनली 3D ऑब्जेक्ट जिसका एक ही सरफेस होता है, एंड दैट इज वाई स्फेयर को हम कहीं से भी देखें, चाहे टॉप से देखें या फ्रंट से देखें, फ्रॉम एनी एंगल यू लुक एट दिस स्फेयर, यू विल ऑलवेज सी अ सिंपल सर्कल. तो कोई भी स्फेयर आता है एग्जाम में, कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट आता है, तो स्फेयर का फ्रंट टॉप व्यू हमेशा एक सिंपल सर्कल ही होता है. नाउ आफ्टर दिस सिंपल 3D ऑब्जेक्ट्स, थोड़े और फिगर्स हम देखते हैं. अब इस फिगर की बात करें, अब इसका टॉप व्यू देखा जाए, अगर व्हाट विल बी द टॉप व्यू, आई एम श्योर नाउ यू गाइस कैन आल्सो आंसर दिस. तो इसको जब हम टॉप से देखेंगे तो हमें सिंपली रेक्टेंगल्स ही विजिबल होंगे, लाइक दिस, एक पूरी रो है जिसमें बस रेक्टेंगल्स है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 रेक्टेंगल्स विल बी द सिंपल टॉप व्यू ऑफ दिस गिवन 3D ऑब्जेक्ट, राइट. अब इस क्वेश्चन फिगर को देखें, अगेन यहाँ पे काफी सारे कर्व्स, काफी सारे वेव्स हमें दिख रहे हैं, बट सिंपली सेम कॉन्सेप्ट, जब हम टॉप से इसको देखेंगे हमें सिंपली क्या दिखेगा, ओनली 5 रेक्टेंगल्स, दैट विल बी द टॉप व्यू ऑफ दिस गिवन फिगर. नाउ लेट्स सी सम क्वेश्चंस ऑफ फ्रंट व्यू ऑल्सो. अब ये हमें यहाँ पे दिख रहा है एक सिलेंडर है और उसके अंदर एक और सिलेंडर है, दो सिलेंडर्स को आपस में मर्ज करके दे हैव क्रिएटेड अ 3D फिगर, ठीक है. अब इसको जब हम फ्रंट से देखेंगे, सो दिस इज समथिंग इंपॉर्टेंट दैट यू शुड फोकस ऑन. फ्रंट से देखने के बाद हमें यहाँ पे इस पॉइंट पे थोड़ा सा कर्वेचर विजिबल होगा. सो व्हाट विल बी योर व्यू, यू विल बी एबल टू सी अ रेक्टेंगल एंड एवरीथिंग विल बी स्ट्रेट, एवरीथिंग दैट यू सी, लेट मी, सो दिस विल बी द फ्रंट व्यू. एज यू कैन सी यहाँ पे सब कुछ स्ट्रेट लाइन्स होंगी, सारी लाइन स्ट्रेट होंगी, ये पूरा रेक्टेंगल है, ये भी ऑलमोस्ट रेक्टेंगल है, बट यहाँ पे हमें कर्व्ड लाइन दिखेगी. द रीजन बीइंग सी यू नीड टू अंडरस्टैंड, सिलेंडर है तो कर्व्ड ही ऑब्जेक्ट, सिलेंडर इज एक्चुअली 3D ऑब्जेक्ट. तो जब एक सिलेंडर दूसरे सिलेंडर के अंदर जाएगा,
So this is how it will be visible from the front. This curved line will be visible to you. Okay. One very important and very helpful thing, guys, you can now avail some free content, which are mock tests and previous year papers, which are actually very, very helpful in the preparation of the examination. So you can just go on our website. The website link is mentioned in the video description. The website kholo, mobile phone mein, laptop mein, whatever you are using. Free content pe click karna hai, aapko four things are available. JEE ke previous year paper hai, JEE ka mock test hai, ek NATA ka mock test hai. And NATA ka previous year paper bhi hai. And these mock tests, guys, are exactly like the exam. पेपर पैटर्न, नंबर ऑफ questions, मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन, सब एकदम एग्जाम जैसा है. आपको बस गेट नाउ पे क्लिक करना है, सारी डिटेल्स भरनी है, सबमिट कर देना है, यू विल रिसीव ऑल द थिंग्स. फोन नंबर और ईमेल एड्रेस अपना एक्यूरेट डालना. द रीजन बीइंग वहीं पे आपके पास आएगा ईमेल और फोन नंबर पे, तो वो एक्यूरेट डालना, वरना यू वोंट बी एबल टू रिसीव द फ्री कंटेंट. सो द पीपल आर इवन अ लिटिल सीरियस अबाउट द प्रिपरेशन, यू डेफिनेटली शुड नॉट मिस दिस फ्री मॉक टेस्ट एंड फ्री प्रीवियस ईयर पेपर्स. द मॉक टेस्ट आर क्वाइट हेल्पफुल बिकॉज जस्ट लाइक आई टोल्ड यू, ये आप ऐप पे भी दे सकते हो, वेबसाइट पे भी दे सकते हो. मॉक टेस्ट आप स्टार्ट करोगे, 3 आवर का टाइमर स्टार्ट हो जाएगा, एकदम 3 आवर के बाद वो सबमिट हो जाएगा. यू विल इवन बी एबल टू सी आपके कितने मार्क्स आए, आपने कौन सा क्वेश्चन सही करा, कौन सा क्वेश्चन गलत करा, हर एक क्वेश्चन का सोल्यूशन भी विजिबल होगा. सो दीज मॉक टेस्ट विल बी रियल आई ओपनर कि हाँ अभी आपका क्या प्रिपरेशन लेवल है, या फिर यू विल गेट एन आइडिया कि हाँ ये एग्जाम होता है, ऐसा रियल लाइफ में एग्जाम होने वाला है, तो कितना और कैसे प्रिपरेशन करना है. Also, you can even apply for free demo classes on the website. If you want to attend a free demo class, you can just go here, click on it, free demo class, and again enter your details and submit. इस 3D ऑब्जेक्ट का अगर फ्रंट व्यू देखें अब इस डायरेक्शन से, देन सी सिंपली इन डायरेक्शन से जब देखेंगे इसका फ्रंट व्यू, दिस इज वॉट वील गेट. सिंपल हमें रेक्टेंगल्स देखेंगे, 1, 2, 3, 4 फोर रेक्टेंगल्स देखेंगे सिंपली लाइक दिस. दैट इज द फ्रंट व्यू ऑफ दिस गिवन फिगर. ये दो क्वेश्चंस अब ये टेस्ट करने के लिए, हाउ मच हैव यू लर्न्ड इन टुडेज क्लास, ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन है. इसमें आपको 3D ऑब्जेक्ट दे रखा है एंड आउट ऑफ द फोर ऑप्शंस ए बी सी एंड डी आपको करेक्ट टॉप व्यू आइडेंटिफाई करना है. आई वांट ऑल ऑफ यू, ऑल द पीपल हु आर इंटरेस्टेड एंड आर वॉचिंग द वीडियो टिल नाउ, प्लीज कमेंट डाउन कि कौन सा ए बी सी डी में से एज पर यू क्या क्वेश्चन. दिस इज अ इंटरेस्टिंग एंड ट्रिकी क्वेश्चन, नॉट अ वेरी इजी वन. आई विल डेफिनेटली टेल यू विच इज द राइट आंसर व्हेन यू कमेंट योर आंसर, जो आपका आ रहा है इन द चैट बॉक्स, इन द कमेंट बॉक्स ऑन द यूट्यूब वीडियो. सो ऑल ऑफ यू ट्राई दिस आउट. सिमिलरली ये आपका सेकेंड क्वेश्चन है, इसमें भी आपको 3D फिगर इज द क्वेश्चन, फिगर इज गिवन टू यू एंड इन चार ऑप्शन में से अगेन आपको करेक्ट टॉप व्यू आइडेंटिफाई करना है. सो ट्राई दिस आउट एज वेल एंड राइट ए बी सी डी में से कौन सा आपको सही लग रहा है. विल डेफिनेटली टेल यू विच इज द राइट आंसर. Thank you for watching the video, guys. I hope you learned something new in today's video. Also, do not forget to comment the right answers of the two questions that I had given to you in the end of the video. Also, वो free mock test भी जरूर देना, so you'll get an idea कि time-based test में exam एकदम, जब exam definitely time-based रहने वाला है, तो आप limited time में कैसे questions को attempt कर पा रहे हो, कितने सही हो पा रहे हैं, कितने गलत हो पा रहे हैं, that will be eye-opener for you and एक अच्छा practice session भी हो जाएगा. So let's meet in the next video. Bye-bye.